मैगी बनाने के लिए हमें चाहिए होगी 2 प्याज, 2 टमाटर, 2 मिर्ची। अच्छा। इन सबको कढ़ाई पे डाल देंगे। ठीक है। ओह सॉरी गैस, सबको काट कर डालना है। ये क्या हो गया? कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। अब हम इन सबको वापस से काट कर डाल देंगे। ठीक है, समझ गया। फिर हम लेंगे 1 गिलास पानी। ध्यान रहे पानी बिस्लरी का होना चाहिए, सारी बहाने भी क्योंकि घर वाले पानी से मैगी फट जाती है। और साथ में मैगी भी डाल दें। ये सब कढ़ाई पे डालने के बाद गैस को बंद कर दें, समझ गया। नहीं तो आपकी मैगी जल सकती है। ठीक है। अब आगे की रेसिपी के लिए पार्ट 2 का वेट करें।